Gwalior, the Gibraltar of India. Known for its historical fort and its culturally embedded temples, there isn't a single thing that won't amaze you about the city. Today we take you to a place that contains the tomb of the greatest musician ever lived, Tansen. The architectural design that stands still is the tomb of Tansen's mentor, Mohammad Ghaus, a Sufi mystic and a talented musician. It is believed that when Tansen was depressed due to his father's death, Mohammad Ghaus was the one who had a calming effect on him. He was the one who influenced Tansen to embrace Islam and also doubled up by becoming his music teacher as well. ये मोहम्मद घोष बाबा 1545 में ग्वालियर आए थे और ग्वालियर किलाए में ठहरे हुए थे 450 वर्ष पहले क्या है कि पूरा जंगल था चारों तरफ 50-60 किलोमीटर दूरी पर गांव थे कुछ गांव वालों को मालूम पड़ा कि मोहम्मद घोष बाबा आए हुए हैं बहुत बड़े संत महात्मा हैं और ग्वालियर किले पर ठहरे तो मिलने के लिए आए जो भी अपनी परेशानी बाबा को बताई बाबा ने मालिक से दुआ की प्रार्थना की तो उनकी परेशानी दूर हो गई ग्वालियर से 45 किलोमीटर दूर बहट गांव बहट माँ तानसेन जी के माता पिता रहते थे जब तानसेन जी के माता पिता को मालूम पड़ा कि मोहम्मद घोष बाबा आए हुए हैं बहुत बड़े संत महात्मा हैं और ग्वालियर किले पर ठहरे तो मिलने के लिए आए बोले बाबा कसियारा साहब हो गया हमारी शादी की हमारे कोई संतान नहीं हुई तो मोहम्मद घोष बाबा ने आशीर्वाद दिया दुआ की तो तानसेन पैदा हुए आपके आशीर्वाद से तानसेन जी के संगीत के गुरु हैं स्वामी हरिदास जी स्वामी हरिदास जी ने संगीत सिखाया तानसेन जी को तो मोहम्मद घोष बाबा किले पर रहते थे 1562 में मोहम्मद घोष बाबा का देहांत हो जाता है इंतकाल हो जाता है तो मोहम्मद घोष बाबा को किले से ला कर दफनाया तो अकबर बादशाह ने इसकी बुनियाद रखी थी 1562 में तानसेन जी की जो वसीयत थी कि जब भी उनका ध्यान हो तो मोहम्मद घोष बाबा के चरणों में उनको लाया जाए और इससे ऊंचा नहीं बनाया जाए जी यहाँ दिसंबर में हर साल तानसेन संगीत समारोह होता है जो पार्क बना हुआ है साइड पंडाल वगैरह लगता है अभी पिछले साल 24 दिसंबर से 29 दिसंबर का प्रोग्राम चला था तो 24 दिसंबर से 28 दिसंबर का प्रोग्राम यहाँ होता है और लास्ट प्रोग्राम होता है दहेज के अंदर जन्म स्थल पर यहाँ हर गुरुवार को बाबा का मेला लगता है हजारों लोग आते अपनी अर्जियाँ लगा के मन्नत बांध के जो बनता बाबा को चढ़ाते As we go inside the tomb of Mohammad Ghaus, a sense of greatness and positively glides into us. The tombstone in between hails the resting place of Mohammad Ghaus. It is believed that if you tie a knot near the tombstone, any wish that you ever wanted will be granted. Thousands of pilgrims every year visit the tomb and tie the knot with a hope that their wish would be granted. As we take a look into the tomb, one can find the vegetable dye on the ceilings, which is still intact and still looks elegant. One of the most unique thing about this tomb is its ornamental open work, which is alluring to see and can also be found in the Fatehpur Sikri. The 100 pattern of this open work was made by Gwalior artist group called as Gwalior Jhilmir work. Another unique feature about this open work is that the design of the each slab has not repeated twice. Well, how it can be beautiful, as it is believed that the great Mughal ruler Akbar gave approximately 1 crore rupees for his treasure to build this tomb. Near to the tomb of Mohammad Ghaus lies the resting place of his own student Tansen, who was eloquent to have big tomb like his mentor. Tansen always wanted to be buried near to his teacher and have a small tomb which reflects as a sense of respect he had for his teacher. Tansen was born in 1506 in a place called Behat, around 44 km away from Gwalior. Tansen was an eminent vocalist who was believed to create magic with his music, as he had the ability to create rain by singing Megh Malhar, enchanting with animals, also creating fire by singing Ragdeep, which is said to have taken his own death in approx 1589.
Tansen was one of the Navratans in the great Akbar's court. He was Akbar's favorite servant and was honored with the prefix of Mian by the emperor. Near the resting place of Tansen lies a terminal tree grown over. A few legends have it that the person who chews the leaves of this magical tree, it is said to gain musical knowledge and a good voice conducive for singing. Though the tree has now been replaced as the original one and had its roots bitten off by people for the quest to gain musical powers. To reminisce Tansen's musical genius, every year of the 24th December, Tansen Samaroh is held and professionals from the field of music come to pay their allegiance. After years of its inculcation, the tomb lies here with tremendous hazardous issues related to pollution, sanitary hazards and theft. मैं यहाँ पिछले कम से कम 50 सालों से लगातार घूमने आता हूँ और यहाँ की जो चीज़ें मुझे बहुत प्रभावित करती हैं सबसे बड़ी बात यह है यहाँ पर आने की क्योंकि आसपास अब कोई पार्क नहीं है तो सेहत के लेने के लिए विशेष तौर से घूमने के लिए योगा करने के लिए इन सब बातों के लिए बड़ी मुफीद जगह अच्छी जगह है ये यहाँ आने से मन प्रसन्न होता है शांति प्राप्त होती है और फिर यहाँ पर ऐसे संत की जगह बनी है दरगाह बनी है अपने जो अकबर के गुरु थे तानसेन के गुरु थे मोहम्मद साहब की दरगाह बनी हुई है जो सूफी संत थे सूफियाना उनका अंदाज था हर धर्म से हर जाति से हर से मानवतावादी केवल उनकी सोच थी तो ये आने से बड़ा सुकून सा प्राप्त होता है मैं देखता हूँ यहाँ टूरिस्ट भी आते हैं बहुत आते हैं टूरिस्ट और आने की बड़ी समस्या होती है बस समस्या एक ही है कि कोई गाड़ी लेके आए तो यहाँ आ नहीं सकता है क्योंकि दरवाजे के लोगों ने एनक्रोचमेंट कर लिया है मेरे राइट साइड को इधर दरवाजा है इतनी गंदगी है वहाँ पर कि लोगों ने एनक्रोच कर लिया तीन तीन मैरिज गार्डन बना लिए बिना परमिशन के तानसेन मकबरा मोहम्मद गौस साहब की दरगाह के लग के ही हैं जो जबकि 100 मीटर तक कोई कंस्ट्रक्शन नहीं हो सकता लेकिन बिना परमिशन के और अधिकांश सरकारी ज़मीन के ऊपर सब वो मकान बना रखे हैं लेकिन शासन प्रशासन के ध्यान ही नहीं है वो आते हैं अपनी मोटी मोटी पूंजियाँ लेके चले जाते हैं थैली लेके चले जाते हैं क्योंकि लाखों लाखों रुपए वहाँ से कमाए जा रहे हैं पास में ही तानसेन की रोड है तानसेन रोड जहाँ से ये मकबरा कभी दिखा करते था लेकिन 1974 के बाद यहाँ पर इतना कंस्ट्रक्शन कर लिया 40 दुकानें रोड से बनानी इनक्रोच करके सरकारी सर्वे पर 189 190 191 के ऊपर 183 के ऊपर 187 के ऊपर 188 के ऊपर पूरा मेरा राइट साइड तानसेन रोड से लग के मकबरे के बीच में इनक्रोच करके बना लिया जिससे कि इसकी खूबसूरती बिल्कुल बंद हो गई तानसेन मकबरा की मोहम्मद गौस की दरगाह की यहाँ पर टूरिस्ट इनके विभाग की ओर से पेशाब घर लेटरिन बना रखी हैं लेकिन वो ताले में बंद रहती हैं महिलाओं के लिए कितनी परेशानी है आती है पेशाब कहाँ करें डायबिटिक पेशेंट हैं जिनकी प्रोस्टेट बढ़ी हुई है जिनको पेशाब बार बार आती है उनकी बड़ी समस्या आती है कहाँ पेशाब करें आदमी तो एक बार खुले में पेशाब कर लेता है बड़ा अशोभ नहीं लगता है महिलाएँ कहाँ जाएँ बुज़ुर्ग कहाँ जाएँ तो यहाँ होते हुए भी पेशाब घरों में ताले लगे हुए हैं लेटरिन में ताले लगे हुए हैं इतनी पब्लिक आती है यहाँ पीने के पानी की भी व्यवस्था नहीं है हालांकि इतना बजट है एक आरओ का बड़ा यहाँ पानी का कूलर लगाया जा सकता है पानी की व्यवस्था की जा सकती है तो इतने लोग लाभान्वित होंगे द लेजेंड्स ऑफ तानसेन एंड इट्स क्रेडिट फॉर क्रिएशन ऑफ द हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक दैट डोमिनेट्स द नॉर्थ इज लेफ्ट क्लटर्ड इन द क्वगमायर ऑफ इश्यूज टू बी रिजॉल्व्ड बट स्टिल विद अ सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड अवेयरनेस तानसेन्स टूम कुड बी पेड मोर एलिजेंस Until then, this historical place will still be remembered for a person who introduced the classical richness of Indian music that we enjoy today.